ना तो होश में आए ना तुम्हारी ना तो मैं ना बरसों से इसको सीने में छुपा के रखा खबर है ये इसको जाने ना। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। आज जो है बारबेक्यू का सीन है, तो फिर आपको रात में दिखाते हैं। जाने की जिद ना करो, ना करो, आज जाने की जिद ना करो। वक्त की कैद में जिंदगी है मगर चंद घड़ियाँ यही है जो आजाद है। इनको खो कर मेरी जाने जा उम्र भर ना तरसते रहो। आज जाने की जिद ना करो। क्या बात है, Happy birthday dear Hassan, happy birthday to you। चल रही है तुम्हारी वीडियो? स्टार्ट तो करो उसको।